الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبسين الخطائين الهالكين الشفيع وصلى الله تعالى عليه وعلى كل من هو محبوب من بديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی آزادی حیات کا یہ سرمدی وصول چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر لیکن تو ظالموں کی اطاعت نہ کر قبول شہیدوں کو تو ہونا چاہیے نازاں شہادت پر حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے آج بھی نس بہے کنارے فرات شامیانہ حسین اعظم امیر سنی دعوت اسلامی علماء ملت اسلامیہ قابل احترام بزرگوں عزیز بچوں آئیے ہم اور آپ انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقائے دو جہاں حضور رحمت عالم دائدار مدینہ سرور کائنات محمد رسول اللہ ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بیکت پناہ میں درود پاک کی نظریں پیش کرنے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادن جود و کرم و علی کرام اجمعین یہ اجتماع شہید اعظم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر احترام پیش کرنے کے لیے منعقد کیا گیا ہے مجھ سے پہلے بھی علماء ملت اسلامیہ نے ان کی حیات اور عظیم کارناموں پر خطاب فرمایا ہوگا میں یہ چاہوں گا کہ میدان کربلا سے جو پیغام خون حسین نے آپ کو دیا ہے اس پیغام کے کچھ گوشے آپ کے سامنے واضح کر سکیں ہمارا مزاج دعوت کا مزاج ہے اور ہم تاریخ اسلامی کے ہر انقلابی لمحے سے دعوت کے گوشوں کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس لیے اسلام سرتاپا دعوت ہے عزیزان ملت اسلامیہ میں سنی دعوت اسلامی کے نوجوانوں کا تو انہوں نے مجھے یہ موقع عطا فرمایا کہ میں آپ سے امام حسین کی سیرت اور ان کے عظیم کردار کے حوالے سے گفتگو کر سکوں لفظ شہید ہم بہت کثرت سے استعمال کرتے ہیں لیکن ہم نے بہت کم یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ لفظ شہید کا مفہوم کیا ہوتا ہے اس سے پہلے کہ میں شہید آدم کی حیات طیبہ بھی گفتگو کروں اس لفظ کے معنوی اثرات کو جو ہماری زندگی مرتب ہو سکتے ہیں اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کروں ہر وہ انسان جو رضا الہی کے لیے اللہ کے راستے میں قتل کیا جاتا ہے یا جان دیتا ہے اسے شہید کے لفظ یاد کر دیا شہید کے معنی ہوتے ہیں حاضر کے شہید کے معنی ہوتے ہیں گواہ کے شہید کے معنی ہوتے ہیں دیکھنے والے کے اور مشاہدہ کرنے والے یہ تین مفاہیم اپنے ذہن کے اندر رکھیں اور پھر شہید کو سمجھنے کی کوشش کریں شہید کے معنی گواہ کے ہوتے ہیں شہید کے معنی حاضر کے ہوتے ہیں شہید کے معنی مشاہدہ کرنے والے کے ہوتے ہیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو زندگی دے رہا ہے وہ گواہ کیسے ہو سکتا ہے جس کی آنکھیں بند ہو رہی ہیں وہ مشاہدہ کرنے والا کیسے ہو سکتا ہے اور جو اپنی جان جان آخری کے سپرد کر چکا ہو وہ حاضر کیسے ہو سکتا ہے
बज़ाहिर ये तीनों मानी बादी नजर में उस कतील के ऊपर फिट नहीं होते जो अल्लाह के रास्ते में जान दे रहा है, मगर हकीकत यह है कि इससे बेहतर फिराज हकीकत किसी शहीद की बारगाह में नहीं हो सकता, उसे लफ्ज शहीद से तो बाजा तौर पर बुलाया जाए और मुखातब किया जाए। शहीद के माना गवाह के होते हैं, हम सब गवाह हैं, आप भी गवाह हैं, अल्लाह के वजूद के गवाह हैं, पैगंबर आजम की वसारत के गवाह हैं, कयामत के आने के गवाह हैं, हशर नस के गवाह हैं, मलाइका के वजूद के गवाह हैं, किताब-ए-इलाही पर ईमान लाने गवाह हैं। हम ये गवाही देते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और हम गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। सवाल यह पैदा होता है कि हम गवाही क्यों देते हैं? गवाही देने के लिए देखना जरूरी है, मुशाहदा करना जरूरी है। हमने अल्लाह को देखा नहीं है, अपने माबूद के जन्मों का मुशाहदा नहीं किया है हमने, फिर भी हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। हमारी ये गवाही पूरी कायनात के लिए, पूरे यूनिवर्स में, पूरी कायनात में अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, सिर्फ वही माबूद है, तन्हा माबूद है, वही इबादत काबिल है, उसके अलावा इबादत काबिल कोई नहीं है। ये हम गवाही देते हैं अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, हालांकि हमने उसे देखा नहीं। हम देखने की तमन्ना जरूर करते हैं, मगर हम देख नहीं सकते, इसलिए कि हमारी निगाहें महदूद हैं और उसकी जात लामहदूद है। महदूद निगाहें लामहदूद जात का मुशाहदा कर ही नहीं सकती है, इसके बावजूद हम गवाही देते हैं। क्यों? हमने तो नहीं देखा है, मगर एक देखने वाले का कहा मान लिया है, इस तरह से यूं दिल को खुदा मान लिया है। हमने नहीं देखा है, मगर सरवरे कायनात ने देखा है, अनीसे बेकसा ने देखा है, रहमत आलम ने देखा है, ताजदारे कायनात ने देखा है, उस जाते ग्रामी ने देखा है जो वास्ता है हमारे दरमियान और हमारे खुदा के दरमियान में, जिसके कहने पे हमने खुदा को माना है, हमने आखिरत को माना है, हमने कयामत को माना है, जन्नत और दोज़ख को माना है, फरिश्तों के वजूद को माना है, कुरान अजीम को माना है, काबा की अज़मतों को हमने तस्लीम किया है, उसने देखा है, उसके देखने पर हम गवाही देते हैं। हमारी गवाही शहादत अल शहादत है, इसलिए हम शहीद को शहीद कहते हैं। हम गवाह हैं, मगर हमने अपने रब को देखा नहीं है, मगर शहीद भी गवाह है, मगर उसकी गवाही बड़ी अजीब गवाही है। हमने देखा नहीं, अपने रब गवाही देते हैं, हम जुबान से गवाही देते हैं, हम दिल से इकरार करते हैं, और शहीद अपने हर कतरे खून से गवाही देता है, अपनी कटी हुई गर्दन से गवाही देता है, अपने कटे हुए वजूद से गवाही देता है, अपने जिस्म के टुकड़ों से गवाही देता है। उसकी गवाही बहुत अजीब है, गवाही हकीकतन शहीद की गवाही है, जो अपने कटी हुई गर्दन से और अपने खून के कतरों से अपने रब की गवाही देता है। अगर वो अल्लाह को न मानता, अपने रब की गवाही न देता, तो कभी अल्लाह के रास्ते में जान न देता, कभी अपने जिगर दोषों को न कटवाता, कभी अपने बच्चों के हुकूम पर तीर खाता हुआ बर्दाश्त न करता, और कभी अपने जवान बच्चों को मैदान जिंदगी में पेश करके अपने अल्लाह की बारगाह में सुरखरू न होता। मगर हकीकत यह है कि शहीद अपने रब की जो गवाही देता है, वो अपने खून के खतरों से और कटी हुई गर्दन से गवाही देता है। इसलिए गवाह भी है तो शहीद है। हमारी गवाही बिलवास्ता गवाही है, और उसकी गवाही बड़ी अजीम गवाही है। हम मुशाहद शहीद कहते हैं, मुशाहदा करने वाले को, देखने वाले को। हम भी सजदा करते हैं अल्लाह की बारगाह में, हम भी हाजिर होते हैं अल्लाह की बारगाह में, और जो लोग अहले दीन उनका हर सजदा ये पुकारता है, काश वो माबूद हकीकी सामने होता, काश वो मस्जूद हकीकी सामने होता, काश वो महबूब हकीकी सामने होता, कि जिसकी बारगाह में सजदा कर रहे हैं, हर तस्बीह अपने रब को देखने की तमन्ना करती है, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल अजीम, सुभान रब्बियल अजीम। अगर आप सच्चे दिल से अपने रब की तरफ नमाज पढ़ रहे हैं, अपने रब के बारगाह में सजदे रहे हैं, तो हर तस्बीह का तकाजा होता है कि अपने महबूब को देख सकें, अपने मस्जिद को देख सकें, अपने माबूद को देख सकें, मगर आप नहीं देख सकते, इसलिए कि नजरें बदल गई तो नजारा बदल गया, महदूद है आपकी निगाहें। देखेंगे इंशाअल्लाह कयामत में, देखेंगे इंशाअल्लाह इंतकाल के बाद, देखेंगे इंशाअल्लाह हश्र के मैदान में देखेंगे, मगर दुनिया में महज देखने की तमन्ना है, हम देख नहीं सकते हैं। हालांकि फरमाया ही गया है, नमाज इस तरह से पढ़ो जो तुम खुदा को देख रहे हो। हम रोजाना सजदा करने जाते हैं, पांच वक्त अपने रब की बारगाह में झुकते हैं, देखने की तमन्ना लेकर के,
देखने की तरफ लेकर के, देखने का एहसास लेकर के, कभी हकीकत मुंतजर नजर आ लिबास मजाज में कि हजारों सजदे तड़प रहे हैं, मेरी जमीन नयाज में, जमीन नयाज में तड़पते हुए सजदे खुदा के देखने की तमन्ना करते हैं। मगर आलम यह है कि विसाल को बाद विसाल करार दिया गया है, विसाल होगा मगर विसाल के बाद होगा, उससे पहले हम मुशाहदा नहीं कर सकते। मगर शहीद का यह आलम है कि जब उसका पहला कतरा खून जमीन पे गिरता है तो उसकी निगाहें अपने जनों का मुशाहदा कर लेती है, अपने रब को देख लेती है। इसलिए देखने वाला भी है तो शहीद ही है, हमें तो मरने के बाद देखना होगा, बैजाने क़यामत में देखना होगा, ईमान की निगाहों के साथ देखना होगा, ईमान पे मौत होगी तब अपने रब के जनों को देखना होगा। गवाह भी है वही तो शहीद भी है। हम भी हाजिर होते हैं पंच वक्त नमाज में, मगर हमारी हाजिरी का ये आलम है कि हम हाजिर होते भी गैर हाजिर रहते हैं, इसलिए कि अल्लाह के जलवे हमारे सामने नहीं है। मगर शहीद गर्दन देता है तो अपने रब की बारगाह में हाजिर हो जाता है। तो हाजिर भी है तो शहीद, गवाह भी है तो शहीद, और उसके साथ साथ मुशाहदा करने वाला भी है तो शहीद। वो देखने वाला है अपने परवरदिगार का, वो मुशाहदा करने वाला है और वह आंखें बंद करता है मगर अपने रब के जन्मों को हमेशा के लिए अपनी निगाहों के सामने महसूस करता है और देखता है। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, उन तमाम शहदा में शहीद आजम इमाम हुसैन का मकाम बेपनाह बुलंद है। उन्होंने शहादत की जो रिवायत कायम की है वो सुबह क़यामत तक इस्लाम की जिंदगी होगी, इस्लाम के लिए हयात का ताजा वलवला होगा और ताजा जज्बा होगा जो दिलों में मौजूद होगा और रूहों में बाज़ाब्ता तौर पर उसके असरात देखे और जा सकेंगे। आज आप उनकी याद में जमा हुए, 1400 साल के बाद जमा हुए। हर साल जब भी मुहर्रमुल हराम का महीना आता है तो दुनिया के लोग उनकी यादों में हाजिर होते हैं और मौजूद होते हैं। वो लोग जिन्हें उनसे मोहब्बत है, वो लोग जो उनकी कुर्बानी की अजमतों से वाकिफ हैं, वो लोग जो जानते हैं कि उन्होंने कुर्बानी दे करके इस्लाम को हयात ताजा से नवाजा है। हर दौर में इस्लामी गुलशन के फूलों के लिए बाज़ाब्ता ताजगी अता फरमाई है, वो लोग हाजिर होते हैं, वो लोग मनाते हैं उनकी याद को। सवाल ये पैदा होता है कि 1400 साल के बाद आप ये जश्न क्यों मना रहे हैं, ये याद क्यों मना रहे हैं, ये तस्करा क्यों कर रहे हैं। दुनिया का मिजाज ये है कि दुनिया वाकयात को फरामोश कर देती है, हादसात को भूल जाती है। टाइम इज अ ग्रेट हीलर, टाइम बड़े बड़े जख्मों को मुंतमिल कर देता है, मगर ये कैसा जख्म है करबला का, ये कैसी याद है करबला की, ये कैसी शहादत है करबला की कि 1400 साल गुजरने के बाद भी आप याद मना रहे हैं। आज भी पलकें भीग जाती हैं, आज भी ऐसा महसूस होता है जैसे खैमे हुसैन मैदान करबला में नस्ब है। आज भी मालूम होता है कि हजरत अली असगर को लेकर के मैदान करबला में हुसैन जा रहे हैं और उनके रुखूत पर तीर पैवस करवा के वापस आ रहे हैं। आज भी महसूस होता है कि ज़ैनब कुबरा अपने बच्चों की लाशों को सामने देख करके अपने परवरदिगार का सजदा कर रही हैं। आज भी यह महसूस होता है कि जनाब कासिम अपना शबाब कुर्बान कर रहे हैं और जनाब अकबर अपनी जवानी कुर्बान कर रहे हैं। आज भी यह महसूस होता है कि हज़रत अब्बास का कटा हुआ बाजू हज़रत हुसैन के खेमे की प्यास बुझाने के लिए आज भी हमारे सामने मौजूद है। इतना महसूस है इस तहकत में, इतना महसूस है ये करबला की, इस कदर ज्यादा मुशाहद क्यों है, इस कदर ज्यादा यादें क्यों आज तक जिंदा है। आज भी करबला के मैदान में जो कुछ वाकयात पेश आए हैं आज भी हमारे जहनों को और हमारे फिक्रों को महसूस क्यों कर रहे हैं। भूल जाना चाहिए था, तारीख ने बड़े बड़े वाकयात को फरामोश कर दिया है, तारीख बड़े बड़े वाकयात को भूल जाती है, वाकयात तारीख की किताबों में दफन हो जाते हैं या जमाने की कब्र में हमेशा के लिए दफन हो जाते हैं। तारीख में और भी दर्दनाक वाकयात पेश आए, क्या आप अंदाजा कर सकते हैं कि वो रमा कितना दर्दनाक रहा होगा जब स्पेन का आखिरी ताजदार अबू अब्दुल्ला गर्नाटा के पहाड़ी में खड़ा होकर के बड़ी हसरत के साथ ये कहता है कि स्पेन